नमस्ते। वंदना किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे कढ़ाई पनीर। इसके लिए हमें चाहिए 2 चम्मच धनिया, 1 सूखी लाल मिर्च, 1 चम्मच सौंफ, 3 लौंग, 3 हरी इलायची। इन सबको कढ़ाई में हम भून देंगे। कढ़ाई पनीर में खास मसाला धनिया ही होता है, इसलिए हमने इसको 2 चम्मच लिया है और इसको तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से अच्छी खुशबू आने लगे और इसका रंग भी बदल जाए, सुनहला सा हो जाए। मसाला हमारा तैयार हो गया है भूनकर। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे और इसको मिक्सी के जार में पीस लेंगे। अब दूसरे जार में हम 1 टमाटर लेंगे और लहसुन डालेंगे और अदरक, इन सबको पीस लेंगे मिक्सी में। ये पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो गया है। हम कढ़ाई चढ़ाएंगे गैस पर और 1 चम्मच बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। इसमें हरी मिर्च डालेंगे, 2 हरी मिर्च कटी हुई हैं ये, और 1 बड़ा साइज का प्याज है, मोटा मोटा ही काट लिया है इसको हमने। और इसको तब तक भूनेंगे जब तक प्याज का कलर चेंज ना हो जाए, वो ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, तब तक भी भूनते हैं इसको। तो ये प्याज हमारा भुन गया है, जैसा हमें चाहिए था, ट्रांसपेरेंट हो गया है। अब इसमें टमाटर डाल देंगे। ये आधा कटा हुआ टमाटर है, मोटा मोटा इसको भी काटेंगे। ये हमने टमाटर, लहसुन, अदरक का पेस्ट बनाया था, इसको भी डाल लेंगे। 4 चम्मच का पेस्ट है, इसको सारा ही डाल लेंगे। इसको मिक्स कर लेंगे आपस में सब। इसमें हम 1 चम्मच हल्दी डालेंगे। टमाटर और हल्दी को 7 से 10 मिनट तक पकाएंगे। जब इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगेगी भुनने की, तो टमाटर भी पक के नरम हो जाएगा। तब तक हम इस मसाले को पकाते रहेंगे। अब हमारा मसाला पक चुका है और ये तैयार है। जो हमने मसाले भूनकर तैयार किए थे, वो अब हम मिला देंगे इसमें 2 से 2.5 चम्मच। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल लेंगे। थोड़ा गरम मसाला डाल लेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे और आधी चम्मच चीनी। ये सब मिक्स कर देंगे आपस में हम। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। 5 मिनट इन सब मसालों को पकाएंगे। अब इसमें हम 1 कप पानी मिला देंगे। अब हमारा पानी हल्का सा उबलने लगा है। इसमें हम 1 कप पनीर डाल देंगे। एक छोटी सी शिमला मिर्च मोटा मोटा है, इसको भी काटा है, मिक्स कर देंगे। अब हम इसको ढककर पकाएंगे 8 मिनट। जब ये हमारी ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी और
हमारा पनीर पक चुका है। इसमें हम आधा चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे, 1 चम्मच घर की फिटी हुई मलाई डालेंगे। इन सबको भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। हम मलाई को मिक्स कर लेंगे। इसको 2 मिनट तक पकाएंगे। ये देखिए हमारा पनीर एकदम गाढ़ा गाढ़ा तैयार हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे। अगर आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।